हम लोग काफ़ी अरसे से व्लॉग्स बना रहे हैं, वीडियो बना रहे हैं, अब माशाल्लाह से शॉर्ट फिल्म भी बनाने लग गए। तो लोग मुझसे अब पूछने लगे, यार सिकंदर तुम्हारे पास सामान क्या क्या है, क्या क्या सामान तुमने इकट्ठा किया हुआ है जो कि तुम उससे ये सारी चीज़ें बना रहे हो। मैंने कहा यार क्यों ना आप सबसे ये चीज़ें शेयर कर लें। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपने सारे सामान के साथ। जैसे कि आपने देखा मैंने अपना सारा सामान यहाँ रख दिया, जो भी मैं यूज़ कर रहा हूँ व्लॉगिंग के लिए, वीडियोग्राफी के लिए और इवेंट्स के लिए। स्टार्ट मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा व्लॉग बनाया तो इस कैमरे के साथ। इसका कैमरा बहुत ही आला है, ये सैमसंग नोट 8 है और यार ये मैंने अपने पापा से लिया था और इससे वीडियो बनाई जो मैंने कागान नागान के ट्रिप में मैंने यूज़ किया था, वो ये कैमरा था। इसके बाद न्यू चीज़ें आती गई, वो ये ट्राइपॉड स्टैंड है। ये वो ट्राइपॉड स्टैंड है जो मेरे एक फ्रेंड है वसीम साहब, उन्होंने गिफ्ट किया और वो जो है वो ट्राइपॉड यहाँ पर लगा हुआ भी है, ठीक है। तो ये वो है। उसके बाद मुझे मिला ये वायरलेस माइक, आउटडोर शूट के लिए बेस्ट है। इसकी कंपनी का नाम बता देता हूँ, इसकी कंपनी का नाम है सैरामोनिक। सैरामोनिक का ये माइक है, इट्स प्रीटी गुड, अच्छी रेंज है इसकी। और सबसे बड़ी बात ये कि ये 2 पीसेस में है। सेकंड पीस ये 2 पीसेस में होता है, वायरलेस है, कहीं भी यूज कर सकते हैं। ये हो गई मेरी सेकंड चीज, सामान मैं यहीं पे लेता हूँ। फिर उसके बाद लिया मैंने ये बोया का माइक जो कि अभी इस वक्त मेरे कैमरे पे लगा हुआ है। इसकी क्वालिटी सही है, आप लोगों ने पहले की वीडियोस में जो भी साउंड सुना वो इसी की क्वालिटी का था या उसकी क्वालिटी का होगा। उसके बाद मैंने लिया लेंस 24mm। 24mm लेंस लेने की खासियत ये थी कि ये लेंस व्लॉगिंग के लिए बेस्ट है, तो लेना मस्त है, ले लिया। अच्छा, इसके बाद आगे बढ़े हम। आज मैंने जाके तरक्की हो गई भाई की भाई आज मैंने जाके ये रोड का माइक्रोफोन लिया है। सुना है कि इसकी वॉइस क्वालिटी उससे बेटर है, तो लेट्स चेक इट आउट। अभी मैंने इसको अनबॉक्स करना है। उसके बाद ये मेरे चाचू ने मुझे ये छोटा सा GoPro एक्शन कैमरा दिया है। इट्स नॉट GoPro, इट्स एक्शन कैमरा 4K अल्ट्रा HD, जिसके जैसे कि मैं जो अंडर वाटर शूट है या जो जैसे ऐसी जगह पे जहाँ पर कैमरा नहीं निकाल सकते वहाँ पर हल्के फुल्के शूट लेना है। अच्छा हाँ, इसका एक केस भी आता है केस के साथ, ठीक है, वाटरप्रूफ केस, ठीक है। उसके बाद जो सबसे मेरी मेन मशीन है वो है मेरे 80D। ये जो 80D कैमरा है ना दोस्त, कमाल है। अगर थोड़ा सा बजट बना सकते हो, 1 लाख का मिल जाता है, ये ले लो, बेस्ट है। अच्छा, उसके बाद अच्छा ये जो लाइट है ना, ये मैंने एक लाइट ली है योंगजूम, पता नहीं कैसे बोलते हैं, योंगजूम की लाइट है। ये लाइट ये मैंने शौकिया ली है, इट्स नॉट नेसेसरी फॉर व्लॉगिंग, पर आपको पता है ना आपके भाई को एडवेंचर करने का बड़ा शौक हो रहा होता है, ट्रैवलिंग करने का शौक हो रहा होता है। तो ये लाइट जो है वो सेल पे चलती है, इसके यहाँ से ये सेल डलते हैं इसमें। और सबसे बड़ी बात ये है कि इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, इसका जो शूट है वो अच्छा है। और इसके साथ साथ इसके अंदर एक बेस्ट चीज़ जो है वो ये कि इसके शेड्स कार्ड्स आते हैं, तो आप इसके ऊपर शेड लगा के आप अपनी लाइटिंग का कलर भी चेंज कर सकते हैं, विच इज़ रियली इम्प्रेसिव। और है भी ये सस्ती, तकरीबन 9000 तक की मिल जाती है आपको। फिर आया ये गोरिल्ला पॉट, अभी मैं इसको काफ़ी यूज़ करता हूँ और आजकल तो ये मेरे दोस्तों में बड़ा फेमस चल रहा है। खैर, तो ये व्लॉगिंग के लिए बेस्ट है और सबसे बड़ी बात ये है कि इसकी फ्लेक्सिबिलिटी बहुत अच्छी होती है, तो कहीं भी यूज़ हो सकता है। हाँ, इसमें ओरिजिनल भी आता है, पतला भी आता है और बहुत सारी चीज़ें आती हैं इसमें, लेकिन मैं सिर्फ ये यूज़ कर रहा हूँ विच इज़ ऑफ 3000 रुपीज़ और प्रीटी गुड, चल जाता है काम। अच्छा, ये एक और ट्राइपॉड है, ये ज़रा सा हैवी वाला ट्राइपॉड है। जो मैं यूज़ कर रहा था वो ज़रा हल्का था। नहीं भाई वसीम भाई, हल्का दिया नहीं था आपने, लेकिन क्या प्रोफेशनल चीज़। तो ये प्रोफेशनल है और इसके ये देखें हिलने वाले भी हैं बड़े मज़ेदार, और इसका जो है स्टेबलाइजिंग भी अच्छी है, मूवमेंट भी अच्छी है, बड़ा स्मूथ है ये। खैर ये भी इतना प्रोफेशनल नहीं है, लेकिन इट्स क्वाइट गुड इनफ, सही है, एक सेमी प्रो चीज़ है ये, ठीक है। और इसका बैग मुझे बड़ा पसंद। अच्छा, अब हम बात करते हैं अपने मेन आइटम की जिसकी वजह से ये व्लॉग बन रहा है, और वो है क्रेन 2। फाइनली भाई
फाइनली आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम मुझे ये चीज मिली और विच इज लाइक इट वाज ड्रीम यार, इट वाज ड्रीम। चलो अच्छा हाँ, एक और चीज लोग अक्सर पूछते हैं यार एसडी कार्ड कौन सा लें भाई, ये ScanDisk Extreme Pro 95 MB 32 बेस्ट है। अक्सर लोग गलती करते हैं, वो 32 GB की जगह 64 GB या 128 GB की तरफ जा रहे होते हैं, पता नहीं क्यों। भाई आपके एक दिन का डेटा 32 GB से ज़्यादा नहीं हो सकता, एक्सपीरियंस होल्डर बनता हूँ मैं। लेकिन जैसे इनकेस आपको ज़्यादा डेटा रिकॉर्ड करना है तो आप दूसरा कार्ड ले लो, लेकिन ये गलती नहीं करो कि 64 का लो। क्यों? उससे क्या फ़ायदा? उससे नुकसान क्या होता है कि खुदा ना खास्ता वो कार्ड खो गया, मिस हो गया तो आपका सब कुछ गया, मतलब आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा। ठीक है, तो इसलिए छोटे छोटे कार्ड्स, लेकिन ज़्यादा उसके ज़्यादा कार्ड्स रख लो, वो ज़्यादा बेटर है। ये कार्ड भी हो गया। अब हम करने वाले हैं इसको अनबॉक्सिंग, इसके शशके देखने। चलो शशके देखो जब तक मैं अनबॉक्स करता हूँ। यार ये तो खुल ही नहीं रहा। सॉलिड पैकिंग है भाई, सॉलिड पैकिंग। मेड इन चाइना है, चाइना का प्रोडक्ट है, लेकिन भाई पाकिस्तान में हर चीज़ तो चाइना की मिल रही है, तो लेकिन चाइना भी ABC क्वालिटीज बना रहा है। ओह माय गॉड, सही की चीज़ है भाई। आप पैकिंग चेक करें। अच्छा भाई, ये इसकी बेल्ट है, ये इसकी ग्रिप है, और असल चीज निकलने वाली है। आप लोग भी बोल रहे होंगे क्या भला क्या है क्रेन 2। वैसे बहुत सारे लोगों को पता है, जिनको नहीं पता भाई मैं प्रोडक्ट रिव्यू नहीं दे रहा, जाके गूगल कर लो। सही है। ओह क्या चीज, कट पीस। अच्छा जी, अब इसको ऊपर रख लेते ताकि आप लोग देख सकें। इसकी जिप खोलेंगे हम। वो नई नई किताबों वाली खुशबू नहीं होती, नए नए नोटों वाली खुशबू, वैसी नोट खुशबू वाली हो यार। ये मैं आपको करीब क्लोज अप में ला के आपको चेक कराता हूँ। हाँ जी, तो चेक किया आपने भाई। यार इसका केस ही लव है यार, बड़ा सॉलिड केस है। और हाँ, ये कैमरे का बैग तो दिखाई नहीं, ये कैमरे का मेरा बैग है। अब ये जो चीज़ है ना जनाब, अच्छा ये मैंने यूज़ की है अभी रिसेंटली, तो मुझे इसके बारे में पता है। ये इसका जो है वो मैनुअल फोकस है, ठीक है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें जनाब जो कि मुझे यूज़ नहीं करनी आती इसमें, लेकिन इंशाल्लाह सीख जाएंगे। अच्छा ये इसकी बैटरी है, बैटरी चार्जर, सॉरी इसके बैटरी चार्जर, और इसके साथ ये 3 ओरिजिनल Xiaomi की बैटरीज आती हैं, विच इज़ अ क्वाइट गुड थिंग। ठीक है, अच्छा असल आइटम की तरफ आएंगे बाद में, लेकिन ये इसका ट्राइपॉड है। ये इस तरह खुल नहीं रहा भाई। अच्छा ये टाइट हुआ, बहुत ज़्यादा ही टाइट, हाँ बहुत ज़्यादा टाइट। तो ये इसका ट्राइपॉड है, अभी मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। फिर उसके बाद असल चीज़ जो निकलने वाली है जनाब, वो है ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवानों ले ली भाई ने क्रेन। ये है क्रेन, इसको यूं करके बैलेंस करते हैं भाई। और ये इसका यहाँ पर डायल दिया होता है कि ताकि आप अगर इसको मैनुअली आपको इसको फोकस करना हो, वैसे इसको ऑटो फोकस की सारी चीज़ें अवेलेबल है। और यहाँ पर हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद हैं जो कि आपको इसका रिव्यू देंगे, इसलिए मैं इसका रिव्यू आपको नहीं दे रहा हूँ। मैं सिर्फ आपको अपने इक्विपमेंट के शश के दिखा रहा हूँ। ये इस तरह ट्राइपॉड होता है, यहाँ ये होता है, और कैमरा मेरा वहाँ लगा हुआ है, अदरवाइज मैं कैमरा लगाता आपको। यहाँ कैमरा लगता है और फिर हे यू गो। और इससे जो सिनेमैटिक्स आते हैं ना, एक नंबर। अच्छा हाँ, एक और छोटी सी चीज़ तो मैंने दिखाई नहीं है। इसके अलावा इसमें ये छोटा सा पाउच, क्यूट सा पाउच, इसके अंदर होती हैं बहुत सारी बातें जो कि इसको आपके कैमरे के साथ कनेक्ट करती हैं। ओके, तो गाइस मैं चलता हूँ इसको एडजस्टमेंट पे, इसकी काम करने पे। सही है,
जब तक आप लोग जाइए, एंजॉय करें। अगर आपको मेरे व्लॉग अच्छे लग रहे हैं और ये भाई के इतने पैसे खर्च हुए हैं भाई आपको ये काम सारा अच्छा लग रहा है तो प्लीज सब्सक्राइब करो, दूसरों के साथ शेयर करो और कमेंट करके मुझे जरूर बताओ कि भाई और क्या चाहिए। अल्लाह हाफिज। सो फार सो गुड।